स्टार्ट। तो चलिए गाया शुरू करते हैं। मीवी की तरफ से आए नए मीवी कॉलर क्लासिक वायरलेस ईयरफोन की। इसका प्राइस 999 है फ्लिपकार्ट में। इसकी पावर क्वालिटी है डीप पावरफुल बेस है। इसमें फास्ट चार्जिंग है 10 मिनट में 10 आवर चलेगी। ये मेड इन इंडिया है और इसके फीचर्स कुछ पीछे भी हैं। HD स्टेरियो साउंड लॉसलेस है ऑडियो है इसकी। लाइट एंड कंफर्टेबल इन ईयर फिट है इसकी। सुपर सॉलिड बेस विद पावरफुल ड्राइवर्स। मीम्स माइक ऑफ क्रिस्टल क्लियर कॉल्स फुल चार्ज इन 35 to 40 minutes depending on charger। मैग्नेटिक लुकिंग फॉर कन्वेंसिंग प्राउडली मेड इन इंडिया है ये। ईयर वारंटी भी मिलेगी। तो चलिए अब करते हैं इसके अंदर से अनबॉक्सिंग। तो देखते हैं कैसा है ये प्रोडक्ट। शुरू में तो ये पेपर वर्क मिलेगा, सारे वारंटी कार्ड हैं और ये सारी मैनुअल गाइड है। ये आप देख सकते हैं जब खरीदेंगे। तो इसको साइड में रखते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं अंदर इस अनबॉक्सिंग में माइक्रो USB केबल दे। ये देखिए हमारा प्रोडक्ट। तो ये बड़ा फ्लेक्सिबल है और ये मैग्नेटिक भी है। ये चिपकता है और इसको चलो ऑन करके देखते हैं। ये ऐसे ऑन होता है। फिर इसे अपने मोबाइल में कनेक्ट करके देखते हैं। चलो तो चलिए कनेक्ट करते हैं। अब इसे देखते हैं क्या होगा। और ये कनेक्ट हो चुकी है इसमें। अभी बैटरी 60% है इसकी। बढ़ा देते हैं। तो चलिए इसे यहाँ क्वालिटी ये बना के देखते हैं। रख देते हैं इसकी। आवाज़ आ रही है ना। चलिए देखते हैं इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। तो इसी के साथ हमारी मीवी कॉलर क्लासिक वायरलेस ईयरफोन की अनबॉक्सिंग ख़त्म होती है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट करिए और जाके हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए। नोटिफिकेशन बटन को दबा दीजिए।